बॉस, जिस लड़की से तुमने धोखा खाया है, आज वो लड़की शहर में दिखाई गई है। क्या? वो देवा के लिए तड़पती होगी। कुछ भी करके उसको इधर लेके आ। लेके आ। मेरे पास गाड़ी बंगला कुछ भी नहीं था, अब मेरे पास सब कुछ है, इसलिए अब मुझे अपनाएगी। अपनाएगी। मेरा प्यार आ रहा है, मेरा प्यार आ रहा है।